हेलो स्टूडेंट्स, आई एम अनीता धीमान, योर कंप्यूटर टीचर। होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन। डियर स्टूडेंट, वी नो दैट ड्यू टू कोरोना पैंडमिक द होल कंट्री हैज़ लॉकडाउन इट्सेल्फ। द कंट्री इज स्ट्रगलिंग विद स्कूल, टीचर एंड लैक ऑफ एजुकेशन। मोस्ट ऑफ द स्कूल्स ऑफ द कंट्री हैव स्टार्टेड ऑनलाइन क्लासेस। यू मस्ट टेक एडवांटेज ऑफ दिस अपॉर्चुनिटी। Our school has started giving online education to continue our study. Now it is easy to make connection with you all, and it will help us to cover our syllabus and maintain the flow of study. General programming in Java. As you know, the program is a set of instructions which needs some data values to get the result. There I will explain how to make a program. We give data in five forms. One is by assigning the value. Number two, by using BlueJ system. Number three, by using input stream. Number four, by using scanner class. And number five, by using command line argument. First, I am explaining Java programming by using assignment statement. Assignment means we will give the variable value before starting the program. Now, I am explaining this by through a example. Write a program to assign two numbers. Assign two numbers means we will give the value of the variable. Find the sum, difference, product and the perimeter of two numbers. First we will write what we want to find in the program. To display the sum, difference, product and remainder of two numbers. Then public class, we will give the name simplification, because we are doing in this program sum, difference, product and remainder. Then curly bracket start, public static void main string args. String args means this is the argument. Then curly bracket start. Now we will give the values. First we will take int, because we want two numbers, so that I am taking two numbers. Int a first number, b second number. Then we will find the sum. So I will assign here sum, difference diff, product for prod and remainder for rem. First we will assign the value. A is equal to 45, B is equal to 20. Sum is equal to A plus B. A first number plus B second number means 45 plus 20. Difference is equal to A minus B means 45 minus 20. Product is equal to A multiply. This is the multiply sign. Asterisk is the multiply sign. Because if we will take this sign multiply, the computer will read it X. So that we are taking asterisk. Asterisk used for multiplication. Prod is equal to A multiply B. This is semicolon. Now A multiply B, 45 multiply 20 is equal to 900. Answer will be 900. Then remainder rem is equal to A. This is the sign of percentage. But here we are taking this for finding the remainder. Because this sign is used earlier, I have explained this about these signs. This sign use a value is 45 and it will be divided by 20. 20 to the 40, then 5. In this we will write the remainder. We will not write the quotient, we will write the remainder. The answer will be 5. If we are using this sign, so this is the division sign.
इज इक्वल टू ए डिवाइडेड बाय बी, देन 45 डिवाइडेड बाय 20, तो आंसर विल बी दिस 2, आंसर नॉट विल बी 5 बिकॉज हेयर वी विल फाइंड द क्वेश्चनेट, क्वेश्चनेट मीन्स 2, 2 इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. नाउ वी विल प्रिंट द वैल्यू, सिस्टम आउट प्रिंट एलन, फर्स्ट वी विल फाइंड द सम, तो वी विल प्रिंट द सम ऑफ टू नंबर्स इज इक्वल टू, स्टेटमेंट वी विल राइट इन डबल कोट्स, द सम ऑफ टू नंबर्स इज इक्वल टू प्लस सम. वी विल टेक दीज वेरिएबल विच वी हैव टेकन हेयर, सम तो प्लस सम, हेयर प्रिंट द वैल्यू ऑफ सम विच वी विल कम आफ्टर द एडिशन ऑफ टू नंबर्स, देन सिस्टम आउट प्रिंट एलन, द डिफरेंस ऑफ टू नंबर्स इक्वल टू इज इक्वल टू प्लस डिफ, मीन्स द रिजल्ट ऑफ दीज नंबर्स विल प्रिंट ओवर हेयर. सिस्टम आउट प्रिंट एलन, द प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर्स इज इक्वल टू प्लस पी आर ओ डी, प्रोड मीन्स ए मल्टीप्लाई बी, 45 मल्टीप्लाई 20, तो 900 विल बी द आंसर. देन सिस्टम आउट प्रिंट एलन, द रिमाइंडर ऑफ टू नंबर्स इज इक्वल टू प्लस रैम, रैम मीन्स दिस, दिस इज द आंसर, आंसर विल बी 5. इफ अनदर एग्जाम्पल ऑल्सो वी विल टेक प्रिंट, सिस्टम आउट प्रिंट एलन, द डिविडेंट ऑफ टू नंबर्स इज इक्वल टू ए डिवाइडेड बाई बी, तो आंसर विल बी 2, तो आंसर विल बी 2 विल कम हेयर. देन वी विल क्लोज द ब्रैकेट बिकॉज वी हैव ओपन 2 टाइम्स ऑफ ब्रैकेट दिस, सो वी विल क्लोज 2 टाइम्स दिस एंड दिस. नाउ दिस क्वेश्चन विल बी कंप्लीटेड. सेकेंड एग्जाम्पल इज, राइट ए प्रोग्राम टू फाइंड द एरिया, पेरीमीटर एंड डायगोनल ऑफ अ रेक्टेंगल. फर्स्ट वी विल राइट वट वी विल फाइंड इन दिस प्रोग्राम, टू फाइंड द एरिया, पेरीमीटर एंड डायगोनल ऑफ अ रेक्टेंगल. पब्लिक क्लास वी विल टेक द नेम रेक्टेंगल बिकॉज वी आर फाइंडिंग एरिया, पेरीमीटर, डायगोनल ऑफ अ रेक्टेंगल, सो दैट वी विल टेक द क्लास नेम इज रेक्टेंगल. कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट, देन पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन स्ट्रिंग ए आर जी एस, दिस इज फॉर आर्ग्यूमेंट. कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट, नाउ वी विल राइट द वट वी विल वॉन्ट फॉर दिस प्रोग्राम. फर्स्ट इंट L, L for length, comma B, B for breadth, AR, area, P, P for perimeter. But diagonal we will take in double because diagonal will come in decimal, so that we will take it in double D, double D. Now first we will assign the value, L is equal to, means length is equal to 24 and breadth is equal to 10. Then we will put the formula, area's formula, AR is equal to length multiply b, l multiply b, p perimeter is equal to 2 multiply bracket l plus b bracket close then terminator. Now diagonal formula, diagonal formula is math dot sqrt because we will find the, this is the formula of diagonal, d sorry l square plus b square, this is the formula. And we will write this formula because computer cannot understand these. So we will write this formula in this form. D is equal to, this is the square root. So we will write math dot sqrt bracket L square means L is 2 times. So L multiply B, L multiply L plus B also 2 times, B multiply B. Then bracket close, terminator. Now it will find the, we will print the values, system out print ln, the area of rectangle equal plus AR, here area will print, means 25 multiply 10, answer will be 240. System out print ln, the perimeter of rectangle is equal to plus P, means 2 multiply L plus B, 24 plus 10, 34, multiply by 2, answer will come after multiplication here. Now system out print ln, the diagonal of rectangle is equal to plus D, means formula like this, math square root, first it will multiply L multiply L, 24 multiply 24 plus 10 multiply 10, then we will plus both the value, then we will find the square root of these value and answer will come here, print here. Now we have opened 2 times bracket so that we will close brackets 2 times, understood? Now my third example is, write a program to find the difference between simple interest
एस आई एंड कंपाउंड इंटरेस्ट सी आई व्हेन प्रिंसिपल रेट एंड टाइम आर गिवन. मीन्स यू नो प्रिंसिपल वैल्यूज आर हेयर, रेट ऑल्सो हेयर एंड टाइम इज ऑल्सो हेयर. दिस इज द हिंट. एस आई सिंपल इंटरेस्ट, सी आई कंपाउंड इंटरेस्ट. तो सी आई फॉर्मूला इज ए, ए इज अमाउंट माइनस पी, वेयर अमाउंट फॉर्मूला इज ऑल्सो हेयर, ए इज इक्वल टू पी मल्टीप्लाई ब्रैकेट वन प्लस आर अपॉन हंड्रेड ब्रैकेट देन टी. दिस इज द फॉर्मूला ऑफ ए अमाउंट. नाउ टू फाइंड द डिफरेंस कंपाउंड इंटरेस्ट एंड सिंपल इंटरेस्ट. फर्स्ट वी विल फाइंड कंपाउंड इंटरेस्ट, देन वी विल फाइंड सिंपल इंटरेस्ट, देन वी विल फाइंड द डिफरेंस बिटवीन बोथ ऑफ देम. फर्स्ट वी विल गिव द नेम ऑफ द क्लास, पब्लिक क्लास. तो वी विल गिव द डिफरेंस बिकॉज कंपाउंड इंटरेस्ट एंड सिंपल इंटरेस्ट बोथ आर हेयर. तो एंड वी विल फाइंड द डिफरेंस, सो दैट वी विल गिव द नेम डिफरेंस. कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट. इन ईच एंड एवरी प्रोग्राम वी आर डूइंग लाइक दिस. पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन स्ट्रिंग ए आर जी एस. स्ट्रिंग ए आर जी एस मीन्स यू नो दिस इज द आर्ग्यूमेंट स्टेटमेंट. नाउ कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट. नाउ वी विल गिव द वैल्यूज बिकॉज प्रिंसिपल पी, रेट आर एंड टाइम टी. वी विल टेक फर्स्ट लेटर बिकॉज इंट पी आर टी. वी विल टेक इंट पी आर टी. डबल एस आई एंड सी आई. वाई वी हैव टेकन डबल एस आई एंड सी आई बिकॉज दे विल बी डिवाइडेड बाई हंड्रेड. सो वी विल टेक इट एस आई एंड सी आई इन डबल. डेसिमल वैल्यू विल कम सो दैट वी विल टेक इट इन एस आई एंड सी आई. वी डोंट नो डिफरेंस ऑफ दिस सो दैट वी विल टेक डिफरेंस इज इक्वल टू जीरो. नाउ पी वैल्यू आज गिवन इन प्रोग्राम. पी इज इक्वल टू 8000, आर इज इक्वल टू 10 एंड टाइम इज इक्वल टू 2 years. फर्स्ट वी विल फाइंड द सिंपल इंटरेस्ट. एवरीबडी नो सिंपल इंटरेस्ट फॉर्मूला. सिंपल इंटरेस्ट फॉर्मूला इज प्रिंसिपल मल्टीप्लाई रेट मल्टीप्लाई टी. बट वी आर टेकिंग पी आर टी डिवाइडेड बाई 100. 100 प्लस जीरो. वाई वी हैव टेकन 100.0. वाई वी हैव टेकन पॉइंट डेसीमल बिकॉज दिस विल बी दिस वैल्यू विल कम इन डेसीमल. अमाउंट इज इक्वल टू अमाउंट फॉर्मूला इज ऑल्सो हेयर. अमाउंट इज इक्वल टू पी मल्टीप्लाई दिस इज 1 प्लस आर अपॉन 100 एंड दिस इज द पार वैल्यू. सो दैट वी विल टेक मैथमेटिकल फंक्शंस हेयर. पार वैल्यू पी मल्टीप्लाई मैथ्स डॉट पार बिकॉज दिस इज द पार वैल्यू टी. टाइम इज इन पार सो दैट मैथ्स डॉट पार ब्रैकेट 1 प्लस आर देन अपॉन 100.0 की पार. व्हाट इज द पार ऑफ दिस? पार कॉमा टी. देन कर्ली ब्रैकेट स्टार्ट. टू टाइम्स ब्रैकेट विल क्लोज फर्स्ट फॉर दिस स्टेटमेंट एंड सेकेंड फॉर दिस स्टेटमेंट. ओके नाउ सी आई. सी आई फॉर्मूला इज अमाउंट माइनस प्रिंसिपल. अमाउंट वी हैव टेकन ए एम टी माइनस पी मीन्स अमाउंट. अमाउंट बट विच आंसर विल कम, विच वैल्यू विल कम हेयर दिस माइनस 8000 देन सी आई विल कम. नाउ डिफरेंस. नाउ वी विल फाइंड द डिफरेंस. डिफरेंस इज इक्वल टू सी आई द वैल्यू ऑफ दिस एंड एस आई द वैल्यू ऑफ दिस विल कम आफ्टर सॉल्यूशन ऑफ दिस. नाउ वी विल प्रिंट सिस्टम आउट प्रिंट एल एंड फर्स्ट वी विल प्रिंट द कंपाउंड इंटरेस्ट. कंपाउंड इंटरेस्ट इज इक्वल टू आर एस रुपीज में वी विल फाइंड प्लस सी आई. नॉट वी विल नॉट राइट फ्लॉट बिकॉज वी हैव टेकन हेयर डबल. वी हैव टेकन सो दैट वी विल नॉट राइट इन फ्लॉट. द कंपाउंड इंटरेस्ट इज इक्वल टू आर एस प्लस सी आई. सिस्टम आउट प्रिंट एल एंड सिंपल इंटरेस्ट वी विल ऑल्सो फाइंड. द सिंपल इंटरेस्ट इज इक्वल टू आर एस बिकॉज वी विल राइट इन वैल्यूज इन रुपीज सो दैट वी आर टेकिंग आर एस प्लस एस आई. नाउ वी विल प्रिंट द डिफरेंस. तो सिस्टम आउट प्रिंट एल एंड द डिफरेंस बिटवीन सी आई एंड एस आई इज इक्वल टू रुपीज प्लस डिफ डी आई डबल एफ. देन वी विल प्रिंट ऑल द वैल्यूज ऑल द विच वी विल फाइंड सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट. सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट देन वी विल फाइंड द डिफरेंस. डिफरेंस ऑफ दिस सिंपल इंटरेस्ट वो सॉरी कंपाउंड इंटरेस्ट माइनस सिंपल इंटरेस्ट देन वी विल फाइंड द डिफरेंस. देन टू टाइम्स ब्रैकेट वी हैव ओपन हेयर. तो वी विल क्लोज टू टाइम्स ब्रैकेट ओवर हेयर.
when we will solve this question, the output will come like this. In my next video, I will use my computer screen to show the solution of these programs. Okay, now so first the compound interest, this will come 1680, simple interest 1600, and difference will come 80. We will minus compound interest 1680 minus 1600, so is equal to 80 rupees. Understood? In this video, I have explained by assigning the values Java programming by using assignment statement. In my second video, I will explain by using BlueJay system, means Java programming by using BlueJay system. Now you will practice for this example in your book also, in your notebook also, and then you will tell me what answer will come. Okay, okay, I will continue this chapter in upcoming video. If you have any query, you can ask me through email. I hope to see you soon in class. Stay home, stay safe. Thank you, students.